नीली Na बिल्ली festa गुब्बारे से do लटकते fim हुए de सीधा semana, दशहरा मैदान só के ऊपर rolê पहुंच गई। bom. नीचे Ela रावण का पुतला chega तैयार e था। सब लोग बोले, desencana com वाह, passo bem वीडियो को आगे देखने से पहले passo आगे bem रात को हनुमान जी पेड़ विश्वास हा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करो। फिर आगे passo bem असली रावण उड़कर आ गया। Na नीली बिल्ली festa घबरा do के बोली, fim de अरे मैं वो ही semana, हूँ, रावण नहीं। अचानक वो बांध टूटे। वो सीधा पुतले के ऊपर चढ़ पड़ा।